फ्रेंड टेक्निकल सवेरा में आपका स्वागत है। मैं हूं अहमद कुरैशी। आज देखेंगे सोल्डरिंग वायर, जो सोल्डरिंग होती है अपनी, जो ये कॉइल शॉर्ट होने की वजह से कॉइल नया कॉइल जैसे ये वाला कॉइल नया कैसे इंस्टॉल करते ये देखेंगे। चलो इसको खोल लेते पहले दोस्तों। इससे 3 नट आते हैं दोस्तों, हिसाब से अपना और से देखकर। कॉइल बाहर निकालने का कट करके और इसे वापस दोबारा इसके अंदर बिठा लेने का। दोबारा इसके
की कैप बिठाकर देखते हैं कि अपनी सोल्डरिंग गर्म होती कि नहीं। दोस्तों आगे की कैप भी डालेंगे अपनी। दोस्तों आगे की कैप बैठ चुकी है अपनी। अब चलो सोल्डरिंग गर्म करके देखेंगे। सप्लाई में डालेंगे। दोस्तों अपनी सोल्डरिंग गर्म हो चुकी है, ये देखो कतली जल चुका है। वीडियो पसंद आने पे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।